बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज भाइयों को दिखा रहे हैं माशाल्लाह प्योर मक्खी चीने बकरे, इसमें खसी भी हैं, बेजन आंडल भी हैं। तो ये टोटल हमारे पास 45 से 50 बकरा खड़ा हुआ माशाल्लाह। 2022 की कुर्बानी वाला है। जो भी दोस्त गुड फार्मिंग करना चाहते हैं माशाल्लाह गुड फार्मिंग के अच्छे फ़ायदे उठाएँ। तो माशाल्लाह यही सीज़न है, तो आप सीज़न लगाएँ। अभी आपको बकरों का रेट इंशाल्लाह आपको बिल्कुल मुनासिब देंगे। अच्छे बकरे बेजन और खूबसूरत बकरे सारे हैं। इसमें ब्लैक वाइट भी हैं, ब्राउन वाइट भी हैं और लाल वाइट भी। मक्खी चीने प्योर है माशाल्लाह, आप चेक कर सकते हैं। बड़े बड़े बकरे भी इस लाट के अंदर शामिल हैं। तो ये 45 से 50 बकरा मौजूद है। मेरा नाम बिलावल है, डेरा गाजी खान से हूँ। जो भी दोस्त लेना चाहता है या फार्म विज़िट करना चाहता है, हमारा फार्म भी विज़िट कर सकते हैं। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ऑलरेडी 24 घंटे जानवर मौजूद होते हैं। भले आप राजनपुरी लेंगे या ब्लैक बीतल लेंगे, जिस तरह के बकरे लेंगे आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। तो मार्केट से उम्मीद ही करते हैं आपको ना 3-4 हज़ार जानवर सस्ता ही देंगे इंशाल्लाह ताला। तो बाकी हमारी चीज़ें आप चेक कर लें, जानवर भी हमारा देखें अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा शौक़ का शौक़ भी है, कारोबार का कारोबार भी है। आप भी लोग भी शौक़ करें, कारोबार करें अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें अच्छा फ़ायदा है। तो अच्छी रोज़ी कमाए, बेजन बरकत वाला काम है अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत ज़बरदस्त बिज़नेस है। आपको पता ना कुर्बानी पे बकरे अच्छे सेल होते हैं, अच्छे प्रॉफिट देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप अभी से लेंगे ना आप अच्छी रोज़ी कमा लेंगे। तो अगर आप जितनी ठहर के लेंगे उतनी आपको भी रोज़ी कम मिलेगी। जैसे आप लेते हैं ना 15-20 दिन रहते हैं ना कुर्बानी में, फिर आपको रोज़ी नहीं मिलेगी। अभी अगर आप अभी से लेंगे ना, अभी से आपको अच्छी रोज़ी भी मिलेगी और माशाल्लाह चीज़ें भी आपको सही मिल जाएंगी, मुनासिब रेट मिल जाएगा। तो आगे आपको रोज़ी भी अच्छी बनेगी। और कम से कम बेचने इसमें 9 से 10 महीने के बकरे हैं। इसमें 2 दांत भी हैं और आंडल भी हैं, इसमें खसी भी हैं। तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सारे बकरे मिक्स हैं। खूबसूरत बकरे इसमें खड़े हुए हैं, बड़े भी हैं तो कुछ थोड़े से छोटे भी हैं। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह पूरी लाट आप चेक कर सकते हैं। अभी आपको दोबारा भी चला के दिखा देते हैं। इसमें 45-50 हज़ार बकरा भी मौजूद है। वो भी हम आपको भाईजान फाइनली खरीद होगी। तो फाइनल खरीद अगर आप पूरी लाट उठाएँगे तो आपको 32 हज़ार में दे देंगे पूरी लाट। ज़बरदस्त लेना चाहता है रब्ता कर सकते हैं। फ़ोन नंबर मेरा ऊपर दिया हुआ है। जोन का नंबर है मेरा 0316 74 78 083। इस नंबर पर रब्ता करें। आल पाकिस्तान में कार्गो अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। कार्गो से बेहतर है बंदा खुद ही चक्कर लगा ले फार्म पे। तो अगर आप फार्म पे आएंगे आपको चीज़ें सही मिलेंगी, आपके मकसद की मिलेगी। अपनी पसंद के खुद ही ले लेना फिर आप। तो 1-2 बंदे आप रख लें बेजन, मेहनत कर लें। 2 बंदों का ये काम है अल्हम्दुलिल्लाह। 2 बंदे हो 60, 70, 80 बकरा, 100 बकरा वो संभालेंगे। बाकी आप सीज़न लगा सकते हैं 2022 में माशाल्लाह। बड़े कान है बकरों के, खूबसूरती में भी कमी नहीं है बेजन। और मक्खी चीने वाले ना बकरे अक्सर ही जो है ना सींगों वाले ही होते हैं। बगैर सींगों वाले बहुत कम होते हैं। जो प्योर होते हैं ना वो सींगों वाले ही होते हैं मक्खी चीने वाले। ये तय कर सकते हैं पूरी लाट आप। प्राइस मैंने आपको बिल्कुल जायज़ दिया, मुनासिब दिए। 45-50 हज़ार मैंने डिमांड नहीं की। फाइनल प्राइस आप दोस्तों भाइयों को बता दिए। बाकी आप मार्केट के भी रेट चेक कर सकते हैं। मेरा भी रेट आप भाइयों दोस्तों के सामने है।